नमस्कार, आप देख रहे हैं नेशनल इवेंट्स। आपके साथ मैं हूं प्रांजलि सिंह। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ आज दिल्ली में एसोसिएशन ऑफ फिजिशियन ऑफ इंडिया के वार्षिक सम्मेलन में बतौर मुख्य अतिथि शामिल हुए। इस मौके पर उपराष्ट्रपति ने कहा कि मरीजों के लिए डॉक्टर भगवान के समान होता है। कोविड के समय देखा गया कि डॉक्टरों ने कितना अपना अमूल्य योगदान लोगों के लिए दिया। डॉक्टरों ने कोविड के समय अपनी जान की परवाह नहीं करते हुए दिन रात काम किया। इसके साथ ही कोविड के वक्त में भारत ने कई और देशों की मदद भी की है। फॉर योर एग्जेम्पलरी रोल इन कम्बेटिंग एंड कंटेनिंग कोविड मिनिस यू आर एवर इन सर्विस ऑफ ह्यूमैनिटी। एज गवर्नर स्टेट ऑफ वेस्ट बंगाल आई हैड द फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस ऑफ सीइंग योर डेडिकेशन, सिंसियरिटी एंड टोटल कमिटमेंट फॉर वेलफेयर ऑफ ह्यूमैनिटी एंड मेकिंग योर प्रोफेशन gloriously proud. I dare say without fear of contradiction, no profession is as respected and in every walk of life, in every corner of the globe as medical profession. You risked your lives during COVID to save the lives of others. How many other professions can lay claim to such an outstanding achievement in human behavior. I salute doctors, paramedical staff, nurses, compounders. We had the toughest challenge of COVID given our large population of 1.3 billion and more then. And the world thought India will be shaken to the core as no other country. With your contribution, visionary leadership, our innovation, not only we overcame it, we helped more than 100 other countries by COVID maitri. उपराष्ट्रपति ने आगे कहा कि हम अमृत काल में हैं। आज देश में स्वास्थ्य सुविधाएं सभी तक पहुंच रही हैं। आयुष्मान भारत योजना लोगों के लिए आशा की किरण है। उपराष्ट्रपति ने कहा कि विकसित भारत के लिए स्वस्थ भारत का होना जरूरी है। उन्होंने डॉक्टरों से देश को 2047 को विकसित राष्ट्र बनाने का भी आह्वान किया है। वी आर इन अमृत काल, वी आर फ्रेंड्स ऑन मार्च, मैराथन मार्च टू भारत 2047। वी लुक 2047 द सेंटिनियल ईयर ऑफ आवर सेलिब्रेशन ऑफ आवर इंडिपेंडेंस एज बीइंग द डेवलप्ड नेशन ऑफ द वर्ल्ड एंड द वर्ल्ड लीडर। This will be possible only when we are fit India, and fit India depends on your contributions. Nation will be fit when you will be 24/7 engaged in making us fit. उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने आज आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में मिलन 2024 के अंतर्राष्ट्रीय समुद्री सेमिनार का उद्घाटन किया, जिसे नौसेना कर रही है। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने आगाह किया कि समुद्र में एक तरफा कार्रवाई और अंतर्राष्ट्रीय कानून की अवहेलना के कई दूरगामी रिजल्ट भी हो सकते हैं, जिससे कि उस पूरे क्षेत्र की स्थिरता पर असर पड़ सकता है। उन्होंने कहा कि अगर समय रहते इस पर नियंत्रण नहीं पाया गया तो यह क्षेत्रीय विवादों से कई आगे निकल जाएगा। आई एम हैप्पी टू बी विद यू इन ईस्टर्न नेवल कमांड which has played a very crucial role in India's maritime history and earned laurels for the country. I extend warm greetings to all our friends who have come together from several countries to participate in the International Maritime Seminar, Milan 2024. Those of my friends who are from abroad, Milan is a Hindi word. Milan means sublime meeting of mind, heart and soul. This seminar, I have no doubt, will exemplify the same. Soothing to find that editions of Milan are continually getting productive and in some ways defining way forward stances. It is one of its kind impactful platform for sharing best practices and expertise, as also a crucible of involved interaction much beyond surface scratching. With modest beginning,
In 1995, coming as we do on this day, participation of more than 15 warships or 50 delegations, Milan is certainly turning out to be a delivery platform for meaningful dialogue and deliberations for participating navies. Friends, disruptive technologies of all kinds have made deep inroads in our lives. We'll have to live with them and contend them. These offer both challenges and opportunities. I'm sure there will be an occasion for you all to deliberate on this aspect as well. Milan 2024 aims to strengthen global cooperation and maritime security, an ever-evolving challenge. उपराष्ट्रपति ने व्यापार और वाणिज्य के लिए समुद्र पर वैश्विक निर्भरता पर बल देते हुए समुद्री व्यवस्था के पालन करने को काफी जरूरी बताया और इसके साथ ही क्षेत्र की शांति और सद्भाव के साथ साथ आर्थिक विकास भी उनके मुताबिक काफी महत्वपूर्ण रहा। प्रोएक्टिव कोलैबोरेशन इज की एंड इफ आई मे से सो ओनली की टू शेड पीस एंड प्रोस्पेरिटी। Milan 24 indeed has an apt theme, partners across oceans, collaboration, synergy, growth. This theme is of contemporaneous relevance. Noticing emerging challenges, reflecting the spirit of unity that transcends geographical boundaries. Friends, it is in fitness of things that India, home to 1/6 of humanity and largest functional vibrant democracy on the planet with rising economy, is playing its due role in catalyzing partnerships, collaboration, synergy across oceans and issues concerning maritime security. Given the challenges we face, it is imperative for nations to come together, share experiences, and develop collaborative strategies to ensure the safety, security, and sustainability of our oceans. The stakeholders would certainly avail the opportunity of sea exercises that would enhance interoperability, enable exchange of best practices, and will certainly boost confidence of best practices so as to undertake missions together in the future to tackle common challenges. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में राज्य के कई हिस्सों से आए किसानों की मौजूदगी में गुजरात सहकारी दुग्ध विपणन महासंघ के स्वर्ण जयंती में वो शामिल हुए। इस मौके पर प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत का दुग्ध क्षेत्र 6% की दर से विकसित हो रहा है या 10 लाख करोड़ के वार्षिक टर्नओवर के वैश्विक औसत से बहुत अधिक है। भारत के दुग्ध क्षेत्र की वास्तविक क्षमता के पीछे महिलाओं की शक्ति है, ऐसा प्रधानमंत्री ने कहा। किसानों और महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने में अमूल के योगदान की भी उन्होंने सराहना की। विकसित भारत का लक्ष्य प्राप्त करने के लिए महिलाओं की आर्थिक शक्ति बढ़ाने पर प्रधानमंत्री ने बल दिया। आज भी ये सरकार और सहकार के तालमेल का बेहतरीन मॉडल है। ऐसे ही प्रयासों की वजह से हम आज दुनिया के सबसे बड़े दूध उत्पादक देश हैं। भारत के डेयरी सेक्टर में 8 करोड़ लोग सीधे जुड़े हुए हैं। अगर मैं पिछले 10 साल की बात करूं तो भारत में दूध उत्पादन में करीब करीब 60% वृद्धि हुई है। पिछले 10 वर्षों में प्रति व्यक्ति दूध उपलब्धता भी करीब करीब 40% बढ़ी है। दुनिया में डेयरी सेक्टर सिर्फ 2% की दर से आगे बढ़ रहा है, जबकि भारत में डेयरी सेक्टर 6% की दर से आगे बढ़ रहा है।
साथियों, भारत के डेयरी सेक्टर की एक सबसे बड़ी विशेषता है जिसकी उतनी चर्चा नहीं होती। आज इस ऐतिहासिक अवसर पर मैं इस विषय पर भी विस्तार से चर्चा करना चाहता हूं। भारत में 10 लाख करोड़ रुपए के टर्नओवर वाले डेयरी सेक्टर की मुख्य कर्ताधर्ता देश की नारी शक्ति है। प्रधानमंत्री ने कहा कि ग्रामीण अर्थव्यवस्था के विकास के लिए सीमांत किसानों का मजबूत होना सबसे ज्यादा जरूरी है। पशुधन स्वास्थ्य में सुधार और पशुपालक किसानों की मजबूती के लिए सरकार ने जो भी उपाय किए हैं उसका भी जिक्र प्रधानमंत्री ने किया। आज अमूल भारत के पशुपालकों के सामर्थ्य की पहचान बन चुका है। अमूल यानी विश्वास, अमूल यानी विकास, अमूल यानी जन भागीदारी, अमूल यानी किसानों का सशक्तिकरण, अमूल यानी समय के साथ आधुनिकता का समावेश, अमूल यानी आत्मनिर्भर भारत की प्रेरणा, अमूल यानी बड़े सपने, बड़े संकल्प और उससे भी बड़ी सिद्धियां। आज दुनिया के 50 से ज्यादा देशों में अमूल के प्रोडक्ट को निर्यात किया जाता है। 18,000 से ज्यादा दुग्ध सहकारी मंडली, 36 लाख किसानों का नेटवर्क, हर दिन 3.5 करोड़ लीटर से ज्यादा दूध का संग्रहण, हर रोज पशुपालकों को 200 करोड़ रुपए से अधिक का ऑनलाइन पेमेंट, यह आसान नहीं है। छोटे छोटे पशुपालकों की यह संस्था आज जिस बड़े पैमाने पर काम कर रही है वही तो संगठन की शक्ति है, सहकार की शक्ति है। भाइयों और बहनों, दूरगामी सोच के साथ लिए गए फैसले कई बार आने वाली पीढ़ियों का भाग्य कैसे बदल देते हैं, अमूल इसका भी एक उदाहरण है। आज अमूल के ये नींव सरदार वल्लभ भाई पटेल के मार्गदर्शन में खेड़ा मिल्क यूनियन के रूप में रखी गई थी। समय के साथ डेयरी सहकारिता गुजरात में और व्यापक होती गई और फिर गुजरात मिल्क मार्केटिंग फेडरेशन बनी। आज भी ये सरकार और सहकार के तालमेल का बेहतरीन मॉडल है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज गुजरात के मेहसाणा में कई विकास परियोजनाओं का शिलान्यास किया। इस दौरान गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल भी मौजूद रहे। इस मौके पर प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत की विकास यात्रा में एक अद्भुत कालखंड है जिसे हम सब देख रहे हैं। एक ऐसा समय है जब देव काज हो या फिर देश काज, दोनों तेजी गति से आगे बढ़ रहे हैं। आज विकास से जुड़े 13,000 करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट्स का शिलान्यास भी हुआ है। बीते 2 दशकों में हमने गुजरात में विकास के साथ साथ विरासत से जुड़े स्थानों की भव्यता के लिए भी काम किया है। दुर्भाग्य से आजाद भारत में लंबे समय तक विकास और विरासत, उसके बीच टकराव पैदा किया गया, दुश्मनी बना दी। इसके लिए अगर कोई दोषी है तो वही कांग्रेस है जिन्होंने दशकों तक देश पर शासन किया। ये वही लोग हैं जिन्होंने सोमनाथ जैसे पावन स्थल को भी विवाद का कारण बनाया।
कोई भी देश अपनी विरासत को सहज कर ही आगे बढ़ सकता है। आज नए भारत में हो रहा हर प्रयास भावी पीढ़ी के लिए विरासत बनाने का काम कर रहा है। आज जो नई और आधुनिक सड़कें बन रही हैं, रेलवे ट्रैक बन रहे हैं, ये विकसित भारत के ही रास्ते हैं। प्रधानमंत्री ने आज गुजरात में डीसा एयरफोर्स स्टेशन के रनवे की भी शुरुआत की और भविष्य में बताया कि यह भारत की सुरक्षा के लिए एयरफोर्स का बहुत बड़ा केंद्र विकसित होने जा रहा है। आज डीसा के एयरफोर्स स्टेशन के रनवे उसका भी लोकार्पण हुआ है और भविष्य में ये सिर्फ रनवे नहीं, भारत की सुरक्षा का एयरफोर्स का एक बहुत बड़ा केंद्र विकसित होने वाला है। मुझे याद है मुख्यमंत्री रहते हुए मैंने इस प्रोजेक्ट के लिए भारत सरकार को ढेर सारी चिट्ठियां लिखी थी, अनेक बार प्रयास किया था, लेकिन कांग्रेस की सरकार ने इस काम को, इस निर्माण को रोकने के लिए कोई कसर बाकी नहीं छोड़ी। एयरफोर्स के लोग कहते थे कि ये लोकेशन भारत की सुरक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, लेकिन नहीं करते। 2004 से लेकर 2014 तक कांग्रेस सरकार इसकी फाइलें को लेकर के बैठी रही। डेढ़ साल पहले मैंने इस रनवे के काम का शिलान्यास किया था। मोदी जो संकल्प लेता है वो पूरे करता है। डीसा के ये रनवे आज उसका लोकार्पण हो गया, ये उसका उदाहरण है और यही तो है मोदी की गारंटी। प्रधानमंत्री ने नरेंद्र मोदी ने आज महसाड़ा में रोड शो भी किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महसाड़ा में वलीनाथ महादेव मंदिर में पूजा अर्चना भी की है। प्रधानमंत्री ने आज गुजरात के नौसारी में कई परियोजनाओं की शुरुआत की। उन्होंने नौसारी में काकरापार परमाणु ऊर्जा परियोजना सहित कई अन्य परियोजनाओं का भी लोकार्पण किया है। इस मौके पर उन्होंने कहा कि वडोदरा, नौसारी, भरूच, सूरत और दूसरे क्षेत्रों को हजारों करोड़ रुपए के नए प्रोजेक्ट्स मिले हैं। उन्होंने कहा कि आजकल पूरे देश में एक ही चर्चा जोरों पर चल रही है और वो चर्चा है मोदी की गारंटी की। देश का बच्चा बच्चा कह रहा है कि मोदी ने जो कह दिया वो करके दिखाता है। प्रधानमंत्री ने कहा कि आज सूरत के लोगों के लिए एक और अहम प्रोजेक्ट पर काम शुरू हो रहा है। 800 करोड़ रुपए से ज्यादा राशि से बनने वाले तापी रिवर बैराज का भी आज शिलान्यास हुआ है। ये बनने में के बाद सूरत में आने वाले कई सालों तक वाटर सप्लाई की समस्या का समाधान हो जाएगा। आजकल पूरे देश में एक चर्चा बड़ी जोरों पर चल रही है, पार्लियामेंट में भी चलती है और गली मोहल्ले में भी चल रही है, और वो चर्चा है मोदी की गारंटी। देश का बच्चा बच्चा कह रहा है मोदी ने जो कह दिया वो करके दिखाता है। देश के बाकी लोगों के लिए तो शायद ये बात नहीं है, लेकिन गुजरात के लोग तो बरसों से जानते हैं कि मोदी की गारंटी यानी गारंटी पूरा होने की गारंटी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि जब मैं गुजरात में था तो 5F की बात करता था। इसका मतलब है फार्म, फार्म टू फाइबर, फाइबर टू फैक्ट्री, फैक्ट्री टू फैशन, फैशन टू फॉरेन, यानी कि किसान कपास उगाएगा, कपास फैक्ट्री में जाएगा, फैक्ट्री में बने धागे से परिधान बनेंगे और यही परिधान विदेशों के लिए निर्यात होंगे।
आज आत्मनिर्भर भारत बनाने के लिए हम ऐसी ही व्यवस्थाओं का निर्माण कर रहे हैं। पीएम मित्र पार्क, ये पीएम मित्र पार्क भी इसी अभियान का हिस्सा है। नवसारी में आज जिस पीएम मित्र पार्क का काम शुरू हो रहा है वो टेक्सटाइल सेक्टर के लिए देश का ऐसा पहला पार्क है। आज एक प्रकार से सूरत सिल्क सिटी का विस्तार नवसारी तक हो रहा है। आज इस सेक्टर में दुनिया के सबसे बड़े उत्पादकों और निर्यातकों को भारत टक्कर देने लगा है और इसमें गुजरात की टेक्सटाइल इंडस्ट्री का बहुत बड़ा योगदान है। बीते वर्षों में सूरत के कपड़े की अपनी एक अच्छी पहचान बन गई है। यहां जब ये पीएम मित्र पार्क तैयार हो जाएगा तो इस पूरे क्षेत्र की तस्वीर बदल जाएगी। इस पार्क के निर्माण में ही 3,000 करोड़ रुपए का निवेश होगा। यहां पर कताई, बुनाई, जीनिंग, गारमेंट, टेक्निकल टेक्सटाइल और टेक्सटाइल मशीनरी, ऐसे हर काम के लिए वैल्यू चेन का इकोसिस्टम बनेगा। नेशनल इवेंट्स में आज के लिए इतना ही। आप देखते रहे संसद टीवी। नमस्कार।